वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो अभी हम एक नया वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। ये बहुत ही रैंडम वीडियो है, कुछ स्क्रिप्टेड नहीं है, कुछ भी नहीं। मैंने सोचा भी नहीं था कि हम वीडियो भी बनाएंगे आज, लेकिन फिर मेरे दिमाग में आया कि ठीक है आज एक नया वीडियो रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो अभी मैंने सोचा है कि आई विल बी कुकिंग फॉर अ डे। सब बोलते हैं कि तू खाना बनाना कुछ तो सीख। सो आई थॉट नहीं, मैंने ये नहीं सोचा कि मैं खाना बनाना सीखूँगी। मेरा ऐसा कुछ खास इंटरेस्ट नहीं है मतलब खाना बनाने में, बट हाँ सीख लूँगी, पर अभी नहीं सीख रही है। लेकिन तब तक अभी के लिए मैंने ये सोचा कि जब हम छोटे थे, जब हम रियान जी को शो पे काम करते थे, अभी अर्श तो कोचिंग गया है, तब आई रिमेंबर्ड कि तब हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने पास्ता मेकिंग चैलेंज किया था। तो आज हम चैलेंज तो नहीं करेंगे क्योंकि अर्श नहीं है ऑफ कोर्स, लेकिन हम एक वीडियो बना सकते हैं सरप्राइजिंग अर्श विद पास्ता, क्योंकि उसे पास्ता बहुत ज़्यादा पसंद है। जब भी वेन एवर वी कुक पास्ता, इट इज़ मैं बॉईल कर दूँगी, सब्जी काट दूँगी, चॉपिंग वॉपिंग करके सारा सामान तैयार कर दूँगी, लेकिन अर्श उसे अच्छे से उसमें सारी सॉसेस वगैरह डाल देता है। तो इट इज़ परफेक्ट। और वो इतना अच्छा खाना बनाता है, वो जेन्युइन बहुत अच्छा खाना बनाता है। ही इज़ परफेक्ट एट इट। और उसे सब कुछ बनाना आता है, पनीर, दाल मखनी, मुझे पता नहीं क्या क्या बनाना आता है, पर वो जो भी मुझे जेन्युइनली ऐसे रोटी सब्ज़ी खाना कम पसंद है, लेकिन ये बाहर का खाना जैसे पनीर रोल, कभी कुछ ऐसी चीज़ें ज़्यादा पसंद है। तो वो इतना अच्छा बनाता है, बहुत अच्छा। वो कभी कभी रात में भी बना के खिला देता है। और उसे मेरी एक चीज़ सबसे अच्छी लगती है जो मैंने उसे रात में बना के खिलाई थी। ही लाइक्स माई मैगी वेरी मच। वो कहता है कि परिधि जब तुम मैगी बनाती हो ना तो मेरे लिए 2 बनाया करो, और हमेशा मैं 2 मैगी बनाती हूँ, लेकिन हम दोनों हाफ हाफ कर देते हैं। मतलब उसे ज़्यादा, उसे 80 मुझे 20। नहीं भाई साहब कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी उससे हम 60-40 कर लेते हैं, क्योंकि उसे ज़्यादा पसंद है, मुझे कम पसंद है, और है तो जंक फूड ही, इसीलिए तो इसलिए हम ऐसे खा लेते हैं। लेकिन उसका फिर भी मन नहीं भरता है। वो कहता है परिधि तुम एक और मेरे लिए मैगी बना दो, एंड आई एम लाइक नो वे, वी आर नॉट डूइंग इट। लेकिन तब भी अभी के लिए अर्श कोचिंग गया है, और उसके आने से पहले हम उसके लिए जल्दी से पास्ता बना लेते हैं। सो लेट्स गो इन द किचन एंड सी व्हाट हैपन्स देयर। अभी हम किचन में आ गए हैं। पीछे से काफ़ी लाइट आ रही है, इट्स सनलाइट कह लो आप, या जो भी कह लो, लेकिन कोई बात नहीं, हम उसे इग्नोर करते हैं। अभी मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी भर दिया है, और इसके अंदर बस पास्ता डालना है। आई हैव दिस पैकेट, क्योंकि अभी दुकान पे वो था, और इसके अंदर हम पहले ले आए थे काफ़ी, फिर बच गया था, तो आई थॉट कि इसे रीयूज़ कर देते हैं अभी, तो क्योंकि और की क्या ज़रूरत है ऑफ कोर्स। एंड अभी देखो ये वो पैकेट, और अभी हम इसको मैंने इसको बॉईल होने के लिए रख दिया है। तब तक के लिए अभी हमने पास्ता बॉईल होने के लिए रख दिया है किचन में। अभी वो बॉईल हो रहा है, इतने हम ये सब वेजीज कट कर लेते हैं, इन सबको चॉप कर लेंगे जल्दी से, इतने वो बॉईल हो जाएगा। उसके बाद हमें बस क्या करना है, or else, you know, I would have at this point even had it. उसके बाद बस हमें वो टोमेटोज की चटनी बनानी है, और उसको फिर बस डालना है, मिक्स करना है, सब मसाला डालना है, और फिर वो बन जाएगा। इतने हम ये सब, मैं ये वेजीज़, ये मतलब मुझे ज़्यादा वेजीज़ पसंद नहीं है, लेकिन अर्श लाइक वेजीज़, तो मैं अपने अकॉर्डिंग ये अनियन और ये कैप्सिकम ले आई हूँ, क्योंकि और टमाटो मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, और टमाटो की तो चटनी बन जाती है, तो वो अलग से ऐड ऑन करने की हमें ज़रूरत ही नहीं है। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
ओह शिट, 1 मिनट। हाँ अभी ठीक है। तो 1 मिनट, ये मैं ले आई हूँ। इतने मैं जल्दी से लाइक आई एम वेरी गुड एट शॉपिंग बाय द वे, क्योंकि मुझे मतलब ऐसे लगता है कि जैसे ये कैप्सिकम है तो इसको काटने का एक तरीका होता है, मतलब वो तरीका अर्श को ज़्यादा अच्छे से, अर्श ऐसे काटता है कि ये अंदर का पार्ट बाहर निकाल देगा और फिर उसे गोल कर देगा एकदम, तो वो ऐसे ऐसे हो जाता है गोल टाइप, और वो बड़ा अच्छा लगता है। तो मैं क्या कह रही थी, मतलब हाँ 1 मिनट, तो मैं कह रही थी कि जो मतलब पास्ता और माइक्रोनी बनती है तो मुझे ऐसा लगता है कि उनमें ना ऐसे जैसे स्क्वायर में सब्ज़ी काट देते हैं वैसे नहीं काटनी चाहिए, हमें स्ट्रेट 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 लंबी लंबी काटनी चाहिए ना, और मैं वैसे ही काटती हूँ ज़्यादातर। देखो ये कैप्सिकम थोड़ी अच्छी कंडीशन में नहीं है, ये प्रॉपरली शेप्ड नहीं है मतलब, लेकिन कोई नहीं, हम इससे मैनेज कर लेंगे। अभी यहाँ पे बहुत गर्मी है लाइक जेन्युइनली ना यार। अभी मैं जस्ट यूट्यूब भी देख, मैं मूवीज़ वगैरह देखना ज़्यादा प्रेफर नहीं। इतनी लाइट आ रही है पीछे से, इतनी ज़्यादा लाइट कि पूछो मत, क्योंकि डोर खोल दिया है मम्मा ने। तो मैं बता रही थी कि मैं कभी लाइक मूवीज़ सीरीज़ वगैरह मैं कभी नहीं देखती हूँ, लाइक आई विल से नेवर, बट आई अवॉइड ऑल दोज थिंग्स। बट मुझे यूट्यूब देखना बहुत पसंद है, मैं अभी भी यूट्यूब ही देख रही थी। मैं दिखाती हूँ कि मैंने काफ़ी सारी अनियंस चॉप कर लिए हैं। 1 मिनट, सी लाइक ये सब अनियंस मैंने चॉप कर लिया और अभी मैं उधर यूट्यूब ही देख रही थी। अभी जल्दी से इन 2 minutes later. सब So I don't know how this laptop records, but I am recording some part of my video from this. And okay, so I have just boiled the tomatoes. तो अभी आपको ये आवाज़ आ रही है ना, उसी की अब ठीक है। तो बस वो बॉईल हो गए हैं, अब बस मुझे उन्हें बाहर निकालना है और जल्दी से उन्हें वो करना है, क्या बोलते हैं, बाहर निकाल के ग्राइंड करना है और फिर वेजीज को सौते करना है और बस। So guys, we are finally done making macaroni. Like it was a tough job because इतनी गर्मी में किचन में रहना बहुत ही टफ जॉब है आई बिलीव, बट आई हैव मेड दिस। अभी मैं इसको खाती हूँ और लाइक लेट्स सी हाउ आई मेड इट, और बाद में जब अर्श आएगा अर्श बताएगा कि कैसा बना है। पर अभी मैं ही खा के देखती हूँ। 2 hours later. ऐसा आपने कभी खाया है? नहीं खाया? अच्छा, अच्छा लगा आपको? आप इसको कितनी रेटिंग देना चाहोगे 10 में से? 100. वाह इतना अच्छा लग रहा है क्या? ओके